This organization name is what? This is Bibi Khadija Al Kubra Foundation. Okay. Bibi Khadija Al Kubra Foundation. الطاهرين المعصومين المظلومين بسم الله الرحمن الرحيم فيا ليتني كنت معكم فافوزا معكم صلوات پڑھے محمد والے محمد. عزاداران امام, آج کی یہ مجلس استقبال ایام عزا, how to prepare ourselves for محرم ہے, اور یہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام یہ مجلس ہو رہی. اتنا بڑا نام ہے اس فاؤنڈیشن کا, جب مجھے بتایا گیا کہ یہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ فاؤنڈیشن ہے تو آئی سیڈ اوکے, میں ضرور پڑھوں گا, اس لیے کہ یہ وہ نام ہے کہ اگر اس نام کی تسبیح پڑھی جائے نا تو مادر حسنین کے دل کو سکون ملے. شہزادی کونین کی ماں کا نام, بہت بڑا نام ہے. یہ نام کی اگر انسان تسبیح پڑھے صرف بی بی خدیجۃ الکبریٰ ادرکنی, بی بی خدیجۃ الکبریٰ ادرکنی, یا یہ بولو یا خدیجۃ الکبریٰ ادرکنی, یہ وہ بی بی ہے, یہ وہ پرسنالٹی ہے کہ جس کا احسان اسلام کے اوپر ہے, اور ایسا احسان ہے کہ جس کے احسان کو اللہ نے مانا ہے, اللہ نے ایکسیپٹ کیا ہے. اللہ نے کہا کہ میرے حبیب تم تو غریب تھے مسکین تھے, ہم نے تم کو پیسہ دیا, ہم نے تم کو مالا مال کیا. پیسہ خدیجہ دے رہی ہے, اللہ اپنی طرف اشارہ کر رہا. جس بی بی کا احسان, جو ملکۃ العرب تھی, richest lady of the middle east, ان کی لائف ہی صرف کافی ہے ہمارے لیے سم کو سمجھنے کے لیے کہ ان اتنی richest lady of the middle east, اس زمانے کی سب سے رئیس ترین خاتون تھی. مطلب آج کی لینگویج میں شی واز بلینر اینڈ ٹریلینر. آج کی لینگویج اگر آج آپ کمپیئر کریں تو ٹریلینر تھی, ٹریلینر. لیکن پورا پیسہ اسلام آنے, اصل امپورٹنٹ بات ہے, پلیز غور سے سنو, یوتھ کو بولو کہ پورا یہ پیسہ بیفور اسلام, اسلام آنے سے پہلے یہ اتنا پاک پیسہ تھا. اسلام آنے سے پہلے, پھر بول رہا, اس پہ سٹریس کر رہا, 15 years بی بی خدیجہ نے اسلام, بیفور اسلام شی گاٹ میرڈ وین شی واز 27 years old, اینڈ اور پروفیٹ ایج واز 25. اوکے, and prophet announced Islam in 48th year mein, 48th year ke jab aap the, jab aapne announce kiya tha zahiri taur pe, actual to wo paida rasool aur sardar e anbiya hai. To 40 years mein 15 years shadi Islam aane se, zahiri Islam baat kar raha, announcement of the Islam se pehle 15 years married life Allah ke rasool ke sath thi, peaceful life, very peaceful life. Aap socho kitni badi baat hai. اس کے بعد اتنا پیسہ, اتنی دولت کہ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ جب اسلام پہ وقت پڑا تھا تو آپ نے جب اپنا پورا پیسہ, اس لیے کہ مکے میں ڈراٹ ہو گیا تھا, بارش نہیں ہو رہی تھی اسلام آنے کے بعد, تو اللہ کے رسول گھر میں انٹر ہوئے, سرکار انٹر ہوئے, اینڈ ہی واز ویری سیڈ, بہت غمگین تھے. تو بی بی خدیجہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ اتنے غمگین کیوں ہیں؟ تو آپ نے کہا کہ خدیجہ تم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ بھوکے مر رہے ہیں اور ڈراٹ ہے, قحط پڑا ہوا ہے مکے میں, لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہے, اناج نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. تو آپ نے کہا میرا پورا پیسہ ہے, وائی ڈونٹ یو اسپینڈ؟ یو نو واٹ اور پروفیٹ آنسر, جب یہ انہوں نے کہا کہ یہ تو ساری میری دولت رکھی ہوئی ہے, آپ کیوں نہیں خرچ کرتے؟ آپ نے کہا یہ تمہارا پیسہ ہے, میرا پیسہ نہیں. یہاں ایک میسج ہے, بیوی کا پیسہ اپنا پیسہ نہیں ہوتا, یاد رکھو, اپنا پیسہ ہے. وائف کا پیسہ یہ نہیں کہ آپ خرچ کر لو, چلے یار یہ تو وائف کی پیسے, نو, یو کینٹ ڈو اٹ. تو اس وقت, اس کے بعد بیوی خدیجہ نے اپنے ٹرائب کو بلایا. میں تھوڑا سا ایک انٹروڈکشن دے رہا بیوی خدیجہ, اس لیے کہ یہ اتنا بڑا نام ہے, اور یہ جو لوگ ہیں, یوتھ جو ہے اس میں جو کام کر رہا, they are really lucky. آپ یقین کرو, یہ جو اس میں بی بی خدیجۃ الکبریٰ
में जो काम कर रही है लोग फाउंडेशन में, तो इनको इनका रिस्क हमेशा खुला हुआ रहेगा। ये इतना अच्छा काम है, इतना अच्छा काम। आई नो कि दे आर डूइंग वेरी सोशल वर्क, बहुत सोशल वर्क करते हैं ये लोग, मतलब गरीबों में देना, ये करना, बहुत बहुत काम करे, जो मुझे बताया गया कि दे आर डूइंग रियली गुड जॉब, दिस बहुत अच्छी बात। अभी भी खतीजा के नाम पे करना, तो दुनिया को मालूम होना कि बीबी खतीजा कौन कौन सी पर्सनैलिटी। तो बीबी ने ये सही बुखारी की रिवायत है कि बीबी ने अपने गुलाम और कनीजों से कहा, सर्वेंट से कहा कि मेरा माल लेकर आ। उस जमाने में पेपर करेंसी नहीं थी, ना प्लास्टिक मनी थी, उस जमाने में डायमंड्स, पर्ल्स, प्लैटिनम, गोल्ड, व्हाइट, ब्लैक, येलो, जितने गोल्ड थे सब था। तो लिटरली खलीफा अव्वल की रिवायत है सही बुखारी में कि जब माल आने लगा, सोना, चांदी, प्लैटिनम, गोल्ड, डायमंड्स आने लगे, तो एक दीवार खड़ी होगी, दीवार ब्रिक्स थी गोल्ड की, गोल्ड और प्लैटिनम गोल्ड की ब्रिक्स थी। अब पूरा दौलत सामने रखा, बीबी खतीजा पर्दे के कर्टन के पीछे आई, पूरी ट्राइब को बुलाया, अपनी पूरी ट्राइब को बुलाया, बुला के कहा, लिसन, ये सारी दौलत की मालिक मैं हूं, दिस इज माय मनी, ओके, और आज मैं ये सारा पैसा, ये सारी दौलत अपने हस्बैंड बानिए इस्लाम यतीम अब्दुल्ला मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम اللهم صل على محمد کو ہبا کرتی ہوں گفٹ کرتی ہوں دوستو دل چاہیے کرے چاہیے کرے چاہیے ہم ایک ڈالر نہیں دیتے کسی کو وی ڈونٹ گیو ون ڈالر اسلام پہ ایک ڈالر نہیں خرچ کرتے خدیجہ نے پوری دولت اپنے اسلام پہ صرف کر دی اسی لیے تو اللہ دے گا احسان جو خدیجہ کا مانا اللہ کے رسول نے احسان مانا تو آئی ایم سو ہیپی کہ یہ آرگنائزیشن جو ہے یہ فاؤنڈیشن جو ہے بی بی خدیجہ کے لیے کام کر رہا ہوں انشاءاللہ when I come this time بامبے میں ڈیفینیٹلی یہ لڑکوں سے ملوں گا انشاءاللہ بہت اچھا کام کر یہ لوگ بھی اپنا سوشل ورک کرتے پوری مدرسے میں بی بی خدیجہ پہ پڑھ دوں ان کے فاؤنڈیشن کے اوپر بہرحال میں جا رہا اپنی ٹاپک پہ پھر اگین آئی ول کم بائی میں نے اپنی بس 45 منٹس پڑھوں گا میری مجلس کا آغاز میں نے اسٹارٹ کیا ایک دعا سے اور یہ دعا شودائے کربلا کی زیارت میں کہ فیا لیتنی کنتو ماکم فافوزا مگ یہ ہر شیعہ آلموسٹ 1200-1300 ایئرز سے ہر دور کا شیعہ ہر جگہ کا شیعہ سب کانٹیننٹ کا ہو عرب کا ہو عجم کا ہو یورپ امریکہ آسٹریلیا نیوزیلینڈ جہاں کا بھی ہر شیعہ یہ بولتا کہ فیا لیتن کاش میں کربلا میں ہوتا تو میں بھی ایسی جان دیتا وہ اب جو دعا تم کرتے ہو نا زیارت ہے آج شب جمعہ ہے آج آپ نے زیارت پڑھی ہوگی یا پڑھیں گے مجلس کے بعد تو یہ جملوں پہ جب پہنچنا یہ ورڈز پہ پہنچنا تو ایک منٹ رکنا ایک سیکنڈ رکنا رک کے بولنا کہ اللہ پلیز گیو می چانس ٹو سرو اسلام پلیز گیو می چانس ٹو سرو کربلا یہ دعا کرنا ہمیشہ فیا لیتا نہیں کھولتا زبان سے نہیں دل سے کرنا کہ مولا مجھے موقع دو کہ میں بھی اسلام کے لیے کام کروں جیسے کربلا والوں نے کام کیا ہے جیسے شہداء کربلا نے اسلام کو سیو کیا گیو اس چانس ٹو سرو اسلام گیو اس چانس ٹو سرو مولا حسین یہ دعا کا ہائی لڑکا لڑکی کو بول رہا بڑوں کو نہیں بول رہا یہ بہت اچھے اتنی اچھی دعا ہے کہ اس کے بعد دیکھو یو گیٹ چانس یو گیٹ چانس یو گیٹ چانس یو گیٹ چانس ہوگا کیا جب چانس ملے گا یو ول ورک جیسے یہ لوگ خدیجہ والے کام کر اپنے اپنی طریقے سے کام کرو یہ نہیں کہ آپ کو میدان میں جانا ہے آج کا دور میدان میں جانے کا نہیں ہے آج کا دور اپنے کیریکٹر کو بلند کرنا آج کا دور پریکٹیکلی یو ہیو ٹو ورک انسانیت کے لیے ہیومینٹی کے لیے کام کرنا کیوں ہم اس حسین کو مانتے ہیں کہ جو سیویئر آف ہیومینٹی ہے امام حسین نے ایک انسان کو نہیں بچایا انسانیت کو بچایا ہیومینٹی کو بچایا تو یہ بہت اچھا موقع تو کربلا اب محرم آ رہا محرم جب آ رہا اب کتنے تین چار دن رہ گئے محرم کو آج کیا 22 ہو ہارڈلی ون ویک ہے محرم کو آئی تھنک نیکسٹ تھرسڈے سے محرم ہے تھرسڈے فرائیڈے سے آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی تو 21st سے یا 22nd سے محرم ہوگا کیا پریپریشن ہے آپ کا میں یوتھ کو پوچھ رہا ہوں بمبے کے کہ آپ نے پریپریشن کیا کیا محرم کا دیکھیے آج کل لاک ڈاؤن ہے جو گورنمنٹ کے نام سے جو ڈاکٹرز کے نام سے اس پہ عمل کرو جو ہمارا مرجع آغا شستانی بولتے ہیں اس پہ عمل کرو میں کوئی ایسی چیز بات نہیں کر رہا اس لیے کہ ہم مخلد ہیں آغاز شستانی کے جو ہمارا مرجع بولتا ہے اس پہ عمل کر جو آپ کی گورنمنٹ آف مہاراشٹر جیسے آپ کو نامز دیتی ہے اس پہ عمل کر
अपनी मर्जी से मत कर, इसलिए कि तुम इमाम हुसैन को रिप्रेजेंट करो। जितना यूथ है, जितने शिया है, पूरी दुनिया के, हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं मौला हुसैन को, और हमको देखकर लोग बोलते हैं कि ये हुसैनी है। जब आप बॉम्बे में ब्लैक लिबास पहन के बाहर निकलते मोहरम, लोग आपको क्या बोलते, ये हुसैन के मानने वाले। तो तुम ऐसा प्रेजेंटेशन रहना तुम्हारा कि तुम्हारी तरफ से लोग हुसैन तक आते। छठे इमाम का जुमला है, छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, मेरे मौला ने कहा शियत होना खूनो लना सैना, ये मेरे जुमले नहीं है, मेरे छठे इमाम के जुमले, खूनो अलैना सैना, मेरे शियो इमाम का जुमला सुने। इमाम कहते हैं मेरे शियो हमारे लिए जीनत बन जाओ, जीनत बन जाओ, उन्हें हमारे लिए ऐसे बन कि लोग जब तुमको देखे तो ये बोलेगा अगर ये ऐसा इसका इमाम कैसा। यू अंडरस्टैंड व्हाट आई से? तो इस साल बॉम्बे में तुमको पीसफुल तरीके से, मैं बार बार एक जुमला बता, जो गवर्नमेंट बोलती है उस पर अमल करो, जो तुम्हारे डॉक्टर्स एडवाइस करते हैं उस पर अमल करो। क्यों? जब तुम ऐसे अमल करोगे तो इसलिए कि तुम नहीं है इमाम हुसैन तुम्हारे साथ, तुम्हारे आगे इमाम हुसैन का नाम, तुम रिप्रेजेंट कर रहे मौला हुसैन को, तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जैसे मैंने कहा कि एक टॉपिक ही ये दी गई कि मोहर्रम का प्रिपरेशन कैसे करना। पहली चीज, जो आपका फ्रेम आ रहा उस फ्रेम पे अमल करो, अपनी मर्जी से नहीं, जज्बात से नहीं आ, कभी भी जज्बात में नहीं आ, इसलिए कि जज्बात कोई काम की चीज नहीं, जज्बात की कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं है। आप देखो कि कहीं मेरा कोई ऐसे अमल से गवर्नमेंट ये बोले कि शिया लोग ऐसे होते, ये कभी तुम्हारे लेवल पे नहीं आना। मैं सारे लड़का लड़की को बोल कि ये कभी नहीं आना तुम्हारे उस पे कि अरे शिया ऐसा होता है, शिया लड़ाई करता है, शिया झगड़े करता है, शिया, नो नो, हम पीसफुल कम्युनिटी है, हम पीसफुल कम्युनिटी, इसलिए कि मौला हुसैन के मानने वाले। आप जज्बात में 1% भी नहीं आना, जो आपकी गवर्नमेंट बोलती है उस पर अमल करो, जैसे जितने आदमी का परमिशन है उस पर अमल करो। अगर जुलूस का परमिशन नहीं मिलता कोई बात नहीं, इस साल नहीं मिल रहा, इंशाल्लाह आइंदा साल मिल जाएगा, और हमारा मर्जा आगाशिस्तानी ने जो कहा उस पर अमल करो। एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आगाशिस्तानी ने क्या बोला? ईरान से तो आया कि मुहर्रम मनाना चाहिए। आगाशिस्तानी ने ये कहा, आगाशिस्तानी ने ये कहा कि जैसा आपको आपकी हुकूमत बोलती है, जैसा मेडिकल डॉक्टर्स बोलते हैं, मैं आपको एग्जांपल दे रहा, मौला आपके जामिन है, हम सारी दुनिया के शियत के जामिन मौला है, खुदा ना खास्ता, खुदा ना खास्ता कि अगर मॉब आ गया, विदाउट मास्क आ गया, डिस्टेंसिंग मेंटेन नहीं कर रहे हम, और खुदा ना खास्ता, लाख बार खुदा ना खास्ता, अगर कोई पॉजिटिव है और वो आए और उससे ये स्प्रेड हो जाए तो बदनाम कौन होगा? शियत बदनाम, मजलिस बदनाम। मेरी एक ही रिक्वेस्ट है, मैं किसी चीज को नहीं रोक रहा, आई एम नॉट स्टॉपिंग एनीथिंग, बिल्कुल 1% भी मैं स्टॉप नहीं कर। व्हाट आई एम सेइंग, जो गवर्नमेंट के नॉर्म्स है उस पर अमल करो, जो डॉक्टर्स बोलता उस पर अमल करो, जो आगाशिस्तानी बोले, आगाशिस्तानी ने क्या कहा कि ये साल आप डिस्टेंसिंग मेंटेन करो, ये साल पीसफुली कर लो, एक साल की बात है इंशाल्लाह, हो सकता है कुछ ना हो, सकता कुछ ना हो, बहुत अच्छा हो जाए, कुछ ना, हर चीज नॉर्मल हो जाए मौला हुसैन के सबसे, लेकिन 1% चांस भी है ना, केसेस तो हो, लोग तो मर। तो हमको एक चीज हमेशा जहन में रखो, मैं यूथ को बोलता, एक चीज हमेशा जहन में रखो कि कभी भी कानून को अपने हाथ में नहीं लेना। जान, प्लीज मेरे के जुमला गौर से सुनो, जान की हिफाजत वाजिब, फिर मैं बोल रहा, अपनी लाइफ की हिफाजत वाजिब है। हमारे पास करबला है, शहजादी जैनब जैसी पर्सनालिटी, जिन जो जिनके घर का पर्दा, पर्दा उनके घर का है, शामे गरीबा में जब खैमे जल रहे थे तो मेरी शहजादी ने क्या कहा था चौथे इमाम से कि बेटा जल के मर जाए या खैमे से बाहर निकले। कितनी बड़ी बात है यार, बीवी का खैमे से बाहर निकलना खयामत है, खयामत है। लेकिन बीबी ने जब पूछा इमाम से तो इमाम ने पहला हुक्म क्या दिया कि फूफी अम्मा, जान का बचाना इस्लाम में वाजिब है, आप लोग बाहर निकले। इमाम किस किस दिल से दिया होगा बीबी जैनब को, बीबी जैनब सानिया जहरा, शहजादी कौन है का बाहरा, बीबी जैनब सलामुल्लाह अलैहा का बाहरा, सिर्फ जान की हिफाजत के। तो मेरा बोलने का मकसद सिर्फ ये, डोंट मिसअंडरस्टैंड, डोंट मिसअंडरस्टैंड, मैं किसी चीज को नहीं रोक रहा, डोंट मिसअंडरस्टैंड,
मैं ये बोल रहा कि जो गवर्नमेंट बोलती है, इसलिए मिसाल के तौर पे हम बाहर आ गए और लड़ाई झगड़े हो जाए, गवर्नमेंट पुलिस आके वो रोक दे, बेइज्जती किसकी? जो आपको परमिशन मिलता है उस पर अमल करो, या ऑनलाइन में कोई मुश्किल नहीं। लेकिन अगर खुदा ना खास्ता, खुदा ना खास्ता कोई पॉजिटिव आ जाए और उससे लाख बार खुदा, मैं लाख बार खुदा ना खास्ता 10, 15, 20 अगर बाद में सब पॉजिटिव हो जाए तो किसका कौन जिम्मेदार? खुदा एक जान भी जाती है मेरी तरफ से, मैं आपको बोल मेरी तरफ से, मैं किसी और को नहीं बोल, मैं अपने आप को बोल, खुदा ना खास्ता मेरी तरफ से किसी मोमिन मरता है उसका रीजन मैं बन रहा, मैं पॉजिटिव हूं और चला गया, मेरी तरफ से कोई एक मोमिन मरता तो मैं आई एम रेस्पॉन्सिबल, मुझे अल्लाह को जवाब देना कि जब तुझे मालूम था तो वाई वर्ट। तो मैं सिर्फ ये बोल रहा हूं, जज्बात में मत आओ, जैसा परमिशन मिलता है आराम से आजादारी करो। आजादारी हमारा ब्लड है, आजादारी हमारी जिंदगी है, आजादारी हमारी लाइफ है। विदाउट आजादारी हम जिंदा नहीं रह सकते, हम पैदा आजादारी के लिए हुए, ये याद रखो। ये मेरा अकीदा है, ये मेरा अकीदा है। मातम करो, जितना मातम करना है करो, जितनी आजादारी करना है करो, 24/7, 365 का मातम करो, 365 आजादारी करो। हु इज स्टॉपिंग यू? आजादारी के बगैर हम जिंदा ही नहीं रह सकते। यू अंडरस्टैंड व्हाट आई से? आजादारी के बगैर हम एक लम्हा नहीं रह सकते मौला हुसैन के बगैर। मैं खुद माशाल्लाह रोज 4, 5, 6 बजे से पढ़ा। इस साल बॉम्बे में मेरे 8 पूरी दुनिया में, मैं ऑनलाइन बैठ के पढ़, मैं आई एम कमिंग टू बॉम्बे इंशाल्लाह, मैं रिसाइट करूंगा ऑनलाइन। जैसा जो जैसी परमिशन इमाम बांगा वाले बोले कि ऐसा पढ़ो, मैं ऐसा पढ़ूंगा, मैं अपनी मर्जी नहीं चलाऊंगा। इसलिए मुझे आजादारी की हिफाजत करना, हर शिया की जिम्मेदारी है कि वो आजादारी को प्रोटेक्ट करो। ये मत समझो यार कि आजादारी बहुत आसानी से इजी आई हमारे पास। नो, आजादारी के लिए औरतें बेवा हुई, विडो हुई औरतें, बच्चे यतीम हुए, गले काटे गए, तो उसके बाद ये आजादारी यहां तक पहुंची। आजादारी इतनी आसानी से नहीं आई, तो उस आजादारी का पीछे किसी का सैक्रिफाइस है। तो अब हमारी जिम्मेदारी है कि उस सैक्रिफाइस को याद करो कि लोग मरे कैसा, कैसे जान देकर उन्होंने आजादारी को बचाया। आजादारी को नुकसान नहीं होना। एक चीज जिंदगी में हमेशा याद रखो, एक चीज जिंदगी में हमेशा याद रखो कि आजादारी को हमारी तरफ से नुकसान नहीं पहुंच रहा, आजादारी को नुकसान नहीं पहुंच रहा मौला हुसैन के नाम को बोल रहा। कभी आजादारी को अब हमेशा यू प्रोटेक्ट द आजादारी, ये हमारा अकीदा है। मैं बार बार बोल रहा, हमारा अकीदा क्या? साल भर मातम करो, साल भर गिरिया करो, घर के अंदर मातम करो, कोई मुश्किल नहीं। आजादारी को कौन रोक रहा? हु इज स्टॉपिंग? आजादारी को रोकने वाला मलून है। बीवी को क्या सुनना बताएंगे? नहीं, आजादारी को हम रोक रहे नहीं। मैं तो बोल रहा साल भर करो, जब मातम करना है करो, हु इज स्टॉपिंग यू? लेकिन आज का जमाना ऐसा है, ये कोरोना की वजह से, कोविड की वजह से, कि खुदा ना खास्ता बोल रहा हूं, खुदा ना खास्ता कोई एक पॉजिटिव है उसकी तरफ से 10, 12, 15 पॉजिटिव हो जाए, उस रेस्पॉन्सिबल है। कितनी महंगाई है, क्या होगा उनका, उनकी फैमिली का क्या होगा? तो मौला हुसैन उससे खुश होगी? नो। मेरा एक ही रिक्वेस्ट है पूरे यूथ को बॉम्बे के, जो जो मुझे सुन रहा, खदीजा फाउंडेशन के ऊपर मेरी मर्जी, क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी इस साल, ओनली दिस ईयर, आई एम टेलिंग यू दिस ईयर, वो भी ये हालात की वजह से। आजादारी करो, मुसलसल आजादारी करो, मातम करो, अगर आपको परमिशन मिलता है जुलूस का करो, हु इज स्टॉपिंग यू? गवर्नमेंट से लड़के, लड़ाई झगड़े करके, मैं एक ही बात, अब तक हमारा रिपुटेशन बहुत अच्छा है पूरी दुनिया में, पूरे इंडिया में, मैं इंडिया की बात कर रहा हूं, इंडिया में पूरे पुलिस डिपार्टमेंट बोलते हैं कि शिया लोग वेरी पीसफुल, इनके जुलूस में कभी कोई गड़बड़ नहीं होती, इनके जुलूस में कोई प्रॉब्लम नहीं होता, दे आर वेरी पीसफुल पीपल। मैं हैदराबाद में भी यही बोल, हर आदमी लखनऊ में, पूरी दुनिया में शिया लोग पीसफुल है। तो इस नाम को खराब मत करो, लड़ाई झगड़े नहीं चले, पीसफुल चले। सिर्फ दुनिया यह बोली कि यह आजादार है, हुसैन है, ये लोग बहुत पीस के काम करते, इसलिए इनका जो रहबर है उसका पीस,
मौला हुसैन का पीस का मैसेज है पूरी दुनिया के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए मौला हुसैन ने काम किया। कर्बला की जंग एक ह्यूमैनिटी के, इसलिए व्हाई वी से कि यू आर सेवियर ऑफ ह्यूमैनिटी, व्हाई वी से टू इमाम हुसैन, बिकॉज ही हैज प्रोटेक्टेड, ही सेव्ड द ह्यूमैनिटी। तब हमारी जिम्मेदारी, जब हम मौला हुसैन के कलमा पढ़ रहे, जब हम मौला हुसैन की आजादारी कर रहे, तो हमारा भी जिम्मेदारी है कि तुम उसी अंदाज से आजादारी करो। मैं मेरी माँ बहनों को भी बोल रहा, मेरी औरतों को भी बोल रहा, बच्चों को भी बोल रहा, लड़कियों को भी बोल रहा कि मुकम्मल हिजाब में आना, आजादारी करो। मैं हमेशा ये बात बोलता हूँ, बॉम्बे जुलूस में आओ, नोबडी स्टॉपिंग यू, जुलूस में जरूर जाओ, कोई मना कर रहा, तुम हिजाब के अंदर रहकर जुलूस में जा सकते, लेकिन पूरा उस किट में रहना, इस्लाम की जो किट उसमें। क्यों? उस वक्त तुमको दुनिया दूसरे लोग देख के बोलेंगे कि ये शिया लड़की है, ये शिया औरत है, अगर बेहिजाब है तो तुम क्या मैसेज दे रहे उसको, क्या मैसेज दे रहे, इस्लाम का मैसेज दे रहे। टोटल हिजाब के साथ आना, जब भी आना, मैं आपको नहीं रोक रहा, प्लीज डोंट मिसअंडरस्टैंड, आई एम नॉट स्टॉपिंग यू, मैं बार बार ये जुमला बोल रहा कि आप आओ जुलूस में, मातम करो, पीसफुल तरीके से जाओ, मुकम्मल हिजाब में रहो कि दुनिया देखे तो बोले कि आजादार हुसैन, कलीजे इमाम हुसैन हमेशा हिजाब में रहे, हिजाब के साथ बाहर आ। और बॉयज को, यूथ को बोला, लड़कों को बोला कि जब तुम बाहर निकलो तो तुम बड़ी पीसफुल तरीके से बाहर आते, हंसते हुए मुस्कुराते हुए, ऐसा कभी नहीं आता। आशूरे का जुलूस, जुलूस की बात कर रहा, जब तुम जुलूस में जाओ तो बहुत ही, तो लोग देख के बोलना कि ऐसा लग रहा कि इनके घर में कोई मर गया, मॉर्निंग है, हमारे मॉर्निंग डेज, फेस्टिविटी नहीं, मॉर्निंग डेज, कयामत के दिन, कयामत के दिन है। तो जब तुम रास्तों पे चलो, रोड पे चलो, ब्लैक ड्रेस पहने हुए, ये जिम्मेदारी मुहर्रम की रिस्पॉन्सिबिलिटीज बता रहा था, जब मुहर्रम, जब तुम निकलो मुहर्रम में बाहर, इसलिए कि मैं भी माशाल्लाह 20 साल से देख रहा, ये 21st ईयर है मेरा बॉम्बे, मैं हमेशा बात बोलता हूं कि जब तुम रोड पे आ, जब तुम रोड पे आ जाते ना, तब तुम नहीं रहते, तुम्हारे पीछे हुसैन का नाम आ जाता, मैं नहीं रहता, मौला हुसैन के लोग बोलते हुसैन ही जो जा रहा, यह हुसैन का आजादार जो जा रहा, यह हुसैन का आलम उठाने वाला जा रहा, तो हमारे नाम के साथ किसका नाम है, इमाम हुसैन का नाम। तो हम इमाम हुसैन का नाम आएगा तो फिर मैं, हम क्यों मुहर्रम क्यों कर रहे, गम है, कयामत, सर पीटने का दिन। अगर मैं उस दिन मुस्कुराते हुए चलो, जोक्स करते हुए चलो, तो ये रेस्पॉन्सिबिलिटी मुहर्रम की मैं पूरी कर, प्लीज मेरे यूथ को बोलो कि प्लीज चेक योर सेल्फ व्हेन यू गो आउट, चेक योर सेल्फ व्हेन यू गो आउट, कि मैं बिहेव कर सका। चौथी चीज जो हमको करना है, वाजिबात को नहीं छोड़ना, याद रखो वाजिबात को करना। मेरा डोंट मिसअंडरस्टैंड, मेरा ये मतलब नहीं है कि कोई वाजिबात को छोड़ता है, आई डोंट मीन दैट, ओके, मैं जस्ट रिमाइंड कर रहा कि वाजिबात को छोड़ के आजादारी नहीं होती। वाजिबात, फिर बोल रहा, वाजिब, मिसाल के तौर पे नमाज मेरी खजा हो रही, मिसाल दे रहा, खुदा ना खासा एग्जांपल दे रहा, मेरी नमाज खजा हो रही, नहीं करना, 5 मिनट ब्रेक लो, जस्ट टेक 5 to 10 minutes ब्रेक, वाजिब पढ़ो गाली, सिर्फ वाजिब, मिसाल के तौर पे मगरिब है, सिर्फ 3 रकअत मगरिब, 4 रकअत ईशा पढ़ो, तुम्हारी जिम्मेदारी पूरी हो, जोहर का वक्त है, सिर्फ 4 रकअत जोहर, 4 रकअत असर पढ़ो, तुम्हारी जिम्मेदारी, 2 रकअत फजीर पढ़ो, जिम्मेदारी पूरी हो, 5-5, 10-10 मिनट का ब्रेक, 20 मिसाल के तौर पर 24 आवर्स टेक 20 मिनट्स ब्रेक, इससे ज्यादा नहीं बोलो, और फिर रेस्ट 23 आवर्स 40 मिनट्स आजादारी करो, हु स्टॉपिंग यू, मैं ये बोल रहा, मैं बोला 23 आवर्स 40 मिनट्स आजादारी करो, बट वाज मैं यूथ का बोल रहा, ये बात तो सिर्फ यूथ का बोल, अब मेरा यह मतलब नहीं है कि यूथ नमाज नहीं पढ़ता, प्लीज डोंट मिसअंडरस्टैंड, मैं रिमाइंड कर रहा तुमको कि तुम वाजिब को छोड़ के कभी आजादारी नहीं। उससे मौला हुसैन तुम इतनी मेहनत कर रहे, इतनी मातम कर रहे, इतना खून बहा रहे, इतनी रात रात भर तुम आजादारी कर रहे, रात रात भर तुम आलम मुबारक को तैयार कर रहे, तुम मिंबर बना रहे, तुम आलम तैयार कर रहे, आलम उठा के मजाक, तुम्हारा बहुत बड़ा स्टेटस है यार, मातमदारों तुम्हारा बहुत बड़ा स्टेटस, आलम उठाने वालों तुम्हारा बहुत बड़ा स्टेटस,
बट वाजिबात के फ्रेम में रहकर वाजिबात को छोड़ के कोई चीज काम नहीं, वो काम नहीं करना जैसे मेरा मौला हुसैन बोले ये तो नमाज़ी तो पढ़ जब क्या प्लीज गौर से सुनो हर सजदा फिर बोल ये आप इंतजामी नहीं बोल रहे चौथे इमाम का जुमला जब वापस आए करबला से चौथे इमाम लुटे हुए काफिले को लेके मदीने मुनव्वर शहर में जब आए सैदानियां सीधा हरम में चले गई मस्जिद नबवी में अल्लाह हमको भी जरा चौथे इमाम अपने नाखे से उतरे पूरा मदीना शहर सिटी बाहर थी फुर्सा देने आई थी सब लोगों ने चौथे इमाम को फुर्सा दिया उनके बाबा हुसैन का एक आदमी आया और उसने आके बीमार है तो चौथे इमाम को फुर्सा दिया मौला हुसैन का करबला के पूरे शहीद को फुर्सा देकर उसने अमारियों का ऐसा देखा फिर इमाम के करीब आया आके कहा मौला शल आई आस्क यू वन क्वेश्चन शल आई आस्क यू वन क्वेश्चन इमाम ने कहा व्हाट उसने कहा मौला प्लीज व्हाट से उसने कहा मौला 28 रजब 60 हिजरी को जब बाबा आपके यहां से गए आई वॉज हियर उस वक्त ये अमालियों के जो कर्टन्स थे वो ग्रीन थे अब आप वापस आए अब अमालियों के पर्दे जो कर्टन्स थे वो ब्लैक हो गए करबला में मौला हुसैन आपके चाचा अब्बास भाई सब खत्म हो गए सब खत्म हो गए आप अकेले बच के आए बड़ों में सारे बड़े खत्म हो गए आप अकेले यू आर ऑल अलोन ज़ाहिरी तौर पे यजीद जिंदा रह गया वो जालिम जिंदा रह गया और मौला हुसैन शहीद जस्ट मौला आप मुझे ये बताइए कि करबला में हुसैन की विक्ट्री हुई या डिफीट कितना अजीब सवाल है वो पूछता है मौला ये बताइए कि आपके बाबा को करबला में विक्ट्री हुई या डिफीट हो गई इसलिए कि आपके बाबा शहीद हो गए खत्म हो गए लेकिन यजीद जालिम जिंदा रह गया तो कौन जीता हुसैन जीते या यजीद जीता ये सुनना था मेरे चौथे इमाम ने उससे कहा कि सामने मस्जिद है जा दो रकत नमाज पढ़ के वापस और जवाब दिया वो गया तेज नमाज पढ़ के आया अब पूरा मजमा मेरे चौथे इमाम की तरफ देख रहा है कि लेट्स सी के इमाम जवाब क्या देता उसने आगे कहा मौला गिव मी आंसर आई जस्ट वांट टू नो कि बाबा हुसैन मौला हुसैन जीते या हारे इमाम ने कहा तेरे सवाल का जवाब तुझे मिल गया उसने कहा मौला मेरा सवाल है कि हुसैन जीते या हारे करबला में इमाम ने कहा अभी तूने कौन से काम किया उसने कहा मैंने नमाज पढ़ी अब चौथे इमाम का जुमला हामिद बिन रामी का जुमला नहीं मेरा चौथा इमाम कहता याद रख जस्ट रिमेम्बर जब तक दुनिया में सजदे बाकी है मेरे बाबा की जीत पाएगा अब समझ में आयु तुम्हारा सजदा मौला हुसैन की जीत का विक्ट्री का ऐलान कर रहा याद रखो अगर मैं नमाज सजदा करता हूं तो मेरी सजदे से मौला हुसैन की जीत का ऐलान तो कभी भी जो हुसैन का कलमा पढ़ता है वो वाजिबात को नहीं छूता बस इससे ज्यादा मैं वाजिबात पे नहीं बोलता ये पॉइंट पे बोलना था आजादारी जब करो तो वो बिल्कुल पीसफुल तरीके से करो हमारी तरफ से किसी को नुकसान नहीं और मजलिसों में आओ तो मजलिसों में अंदर बैठो जाओ रोड पे मत खड़े रहो आजादारी रोड पे नहीं हो रही अंदर मिसाल के तौर पे मातम हो रहा अंदर मिसाल के तौर पे मजलिस हो रही अंदर मिसाल के तौर पे जाकिर मसाय पढ़ रहा हूं मैं बाहर खड़ा हूं फॉरवर्ड मजलिस में आया ना अंदर बैठ बीबी जहरा अस्सलामुल्लाह अलैहा मेरी शहजादी अंदर बैठी बीबी जहरा बाहर चलो जगह नहीं है कोई तुम्हारा काम है तुमको अलम मुबारक उठाना है अलग बात है लेकिन मसाय पढ़ रहा बाहर खड़ा हूं कभी नहीं कर और न्यास रेस्पेक्ट के साथ लो नीचे मत गिरा मैं एक एक पॉइंट पे खाली एक एक जुमला बोल इसमें तो पूरी एक एक मजलिस न्यास जब लो न्याज है हुसैन तुम ये नहीं करना क्या तुमको न्यास बांटा तो तुम उसके बाद गिर जाओ नीचे गिर बिल्कुल नहीं इससे कि न्याज है हुसैन इतनी बड़ी चीज है इतनी बड़ी चीज है मेरी तरफ देखो लुक एट मी अगर तुम न्याज है हुसैन हाथ में लेके अपने हाथ में लेके अगर न्याज हुसैन का वास्ता देकर अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह तुझे इमाम हुसैन किस न्याज का वास्ता में ये दुआ ये दुआ ये दुआ ये दुआ कर दो तुम्हारी दुआ खूब रेस्पेक्ट द न्याज हुसैन
हर आदमी को लेना चाहिए, हर आदमी धन्यवाद बरती तो जाओ बड़ी रेस्पेक्ट के साथ पीसफुली लो खाओ चलो। नियाज़ हुसैन जरूर लेना, लाजिम लेना, लाजिम मस्त है मस्त। वो जब तुम्हारे पेट में जाएंगे तो तुमको शिफा होगी, पेट में जाएंगी तो तुम्हारी बीमारियां दूर, तुम्हारा जो फ्लैश बनेगा नियाज़ हुसैन से तो पाक बनेगा, कोशिश करो। ब्लड बनेगा तो पाक ब्लड बनेगा, तो ये कोशिश करो कि नियाज़ हुसैन बड़ी रेस्पेक्ट के साथ, रेस्पेक्ट के साथ नियाज़ हुसैन, इसलिए कि ये बहुत बड़ी बरकत है, बे इंतहा बड़ी बरकत। नियाज़ की हमेशा रेस्पेक्ट करो, मजलिसों में आओ तो वेरी रेस्पेक्टफुली जो है आखिर में बढ़ना। ऑलवेज में यूथ को बोलता ये बात पूरी दुनिया में कि मजलिस में आओ तो वजू के साथ, उसके बाद देखो तुम्हारी दुआ कबूल कर। और बस आखिरी बातें, मेरा वक्त ऑलमोस्ट 30-35 मिनट्स की मजलिस हो गई, बस मैं खत्म कर 45 मिनट्स में 9 बजे खत्म कर दूंगा मेरी दूसरी मजलिस बैक टू बैक चलो। एक एक रिक्वेस्ट कर, एक सलवा पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद, एक होमवर्क दूं आपको जो मेरी एक आदत है, प्लीज ज़ियारत अरबईन पढ़ो, शाम गरीबा से अरबईन तक, या 11 मुहर्रम से अरबईन तक 40 डेज होते, 40 डेज का ये चिल्ला करो ज़ियारत अरबईन इमाम हुसैन। मैं ये लड़का लड़की को बोला, बड़े तो पढ़ते हो, ये वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ज़ियारत है ज़ियारत अरबईन। ज़ियारत अरबईन कैन चेंज योर डेस्टिनी, इतनी बड़ी बात बोल रहा आज मैं खदीजतुल कुबरा फाउंडेशन के वजह से प्रिपरेशन ऑफ मुहर्रम में जितना ज़ियारत अरबईन नहीं छोड़ो, ज़ियारत अरबईन पढ़ो 40 डेज। मैंने 2 साल पहले या 3 साल पहले रिज़वी के मेंबर से बोला, इतने लोगों के इश्यूज दूर है, पहली चीज ज़ियारत करबला होगी, अरबईन पढ़ने वाले को करबला माना जाता है इंशाअल्लाह, अल्लाह हम सबको रिस्क होता बीमारियों 1000 फायदे, 1000 अलामत मोमिन है, 11वां होते अलामत मोमिन है मेरे जद की ज़ियारत करना अपने मरहूमीन की नियामत में पढ़ना, बीमारों की नियामत में पढ़ना, कोविड से बचने के लिए पढ़ना, आजादारी की हिफाजत के लिए। और आखिरी बात, बस उसके बाद मैं सबका ना आखिरी बात के रोज पहली मुहर्रम से 10 मुहर्रम अगर तुम ज़ियारत आशूरा पढ़ लो, आशूरे के दिन जब तुम पढ़ते हो तुम्हारे लाइफ में कोई ऑब्स्टिकल्स है, लाइफ में तुम्हारे कोई हर्डल्स है, कोई दुआएं तुम्हारी रुक रही, तुम्हारी हाजात पूरे नहीं हो रहे, तो कोशिश करो क्या आशूरा, चांद रात को देखो 10 मुहर्रम तक आशूरा पढ़ो। मैं ये नहीं बोल रहा कि 10 मुहर्रम के बाद ड्रोन डिसाइड ज्यादा दे जाऊंगा, टेलिंग दे मैं तो ज्यादा मैंने अलग ज्यादा दिया आपको जो अरबईन के दिन पढ़ने, लेकिन आप 40 दिन के लिए नियत से पढ़ो तो आशूरा पहली मुहर्रम से 10 मुहर्रम आशूरा, या वारिस इफ यू कैन नॉट रेस्ट, इसलिए कि वो 10 दिन ये हमारा बिलीव, ये हमारा अकीदा, ये हमारा ईमान है कि मुहर्रम में जब हम घरों में मिंबर सजाते मेरा मौला हुसैन हमारे घरों में मेहमान आता है, गेस्ट बन के आता, ये हमारा बिलीव कि मौला हुसैन हर घर में जाते हैं मुहर्रम 10 दिन घरों में मिंबर सजते हैं, तो जब घर में मिंबर तुम सजा मुहर्रम में अलम मुबारक उठाना तो उसी रेस्पेक्ट के साथ उठाना, ये सोच के उठा अलम कि ये मौला अब्बास का अलम किसी और का अलम, फिर बोल रहा अलम उठाने वालों कि जब तुम अलम उठाओ तो तुम ये उस वक्त तुम जो मांगोगे, मैं बात बात यकीन के साथ बोल रहा बिलीव के साथ, तुम अलम उठाए छोटा अलम हो बड़ा अलम अब्बास का अलम, तुम फिर बोलो स्मॉल हो या बिग, तुम अलम उठा के उस वक्त दुआ मांगो इस अलम मुबारक का वास्ता देकर अल्लाह से कि अल्लाह ये उस मौला अब्बास के नाम का अलम मेरी ये दुआ ये दुआ ये दुआ ये हजरत की हजरत पूरी कर, तुम देख के अलम को दुआ मांगो यार, उठाने वालों की तो रेस्पेक्ट किया, मैं लड़कियों को भी बोल लेकिन अब्बास के अलम की ज्यारत को आए तो मुकम्मल हिजाब में आ, ये नहीं कि दुपट्टा आगे पड़ा हुआ सर के बाल दिख रहे टाइट ड्रेस है, नो प्लीज प्लीज हाथ जोड़ के बोलो मुकम्मल किट में आना वाला अब्बास के अलम के साथ, घिरी करना कभी
बाल्या से नहीं करे जिसम ऐसा होना ये होना नो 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 तुम अगर तुम्हारा ड्रेस प्रॉपर नहीं है तो डोंट कम क्लोज टू अलम इफ योर ड्रेस इज नॉट प्रॉपर देन डोंट कम एक ड्रेस बनाओ काला ड्रेस और काले कपड़े में मॉर्निंग ड्रेस हमारे लिए हम कयामत के दिन है कयामत के दिन तो प्रॉपर किट में रहो जब मौला बस करो यूनि प्रॉपर किट में गेले बना के अलग उठाओगे तो तुम प्रॉपर किट में रहो अदरवाइज जैसा चाहे करो नो मैं आपको बता रहा था इसलिए कि मैं मतलब मुझे अफसोस अफसोस के साथ अब इससे ज्यादा नहीं बोल सकता मैं तो बॉम्बे में इट्स माय सेकंड होम यू नो वेरी कि बॉम्बे मेरा घर तो अल्हम्दुलिल्लाह बॉम्बे के मम्मी बहुत प्यारे लोग आई सैल्यूट बॉम्बे के यूथ को सैल्यूट करो मैं बॉम्बे के यूथ को मेरी बात सुनते माशाल्लाह खसरबाग में इतना अच्छा बिहेवियर हो गया मोमिनी का अलम उठाने वाला बहुत आराम आराम से अब उठाने वो हिस्ट्री थी जो चली गई खत्म हो गई अब नहीं अब तो माशाल्लाह आप लोग देख सिंस लास्ट 7-8 इयर्स अल्हम्दुलिल्लाह तो मैं सैल्यूट करता हूँ आगे बॉम्बे के यूथ को बड़े तो रेस्पेक्ट है बड़ों को तो सलाम है लेकिन यूथ को सैल्यूट मेरे लड़कियों को मेरे लड़कों को कितने लिसन वेरी वेल बिहेव थोड़ा सा ब्रशअप करना दैट्स ऑल दैट्स ऑल दैट्स ऑल बड़े मोमिन मातमदार आजादार रोने वाले अलम उठाने वाले सभी लोगों को सजाने वाले तो फिर बहुत मुहर्रम हमारी डेस्टिनी को बदलने का महीना हमारी जिंदगी में चेंज आने का महीना हमारी लाइफ में ऐसा 180 डिग्री चेंज आ मुहर्रम प्रैक्टिस का नाम नहीं अगेन नाम चलेंगे मुहर्रम प्रैक्टिस का नाम नहीं मुहर्रम चेंज का नाम मुहर्रम एक रिवोल्यूशन का टोटल रिवोल्यूशन तुम्हारी लाइफ में आना मुहर्रम से ऐसा चेंज आना कि जैसे तुम एक बिल्कुल न्यू बॉर्न बेबी हो बस आई एम रियली हैप्पी कि माशाल्लाह अल खदीजा फाउंडेशन ने ये मजलिस रखी फिर इसके बाद भी मेरी बॉम्बे दूसरी मजलिस है आवाज है गम क्यों वो ईसा का सवाब की मजलिस कंटिन्यूस पढ़ना फिर लाख में आज लगन पढ़ना है तो अल्हम्दुलिल्लाह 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 पूरी दुनिया में आजादारी की एहतमाम बना बस मेरी मैंने जो जो बातें की कोशिश करो इस पर अमल करेगी आखिरी बात बोल दो ये रिक्वेस्ट है डेली अगर नहीं कर सकते इफ यू कांट डू डेली कर सकते आप बट इफ यू कांट डू इट दो रातों में यह अमल जरूर करो शब आशु एंड शाम दो काम करो प्लीज शाम शबे आशूर एंड शाम गरीबा डोंट मिस योर शब नमाज क्यों व्हाई आई एम सेइंग दिस डेली पढ़े तो बहुत अच्छा है But why only on this Shabe Ashur and Shabe Ghariba? I know Shabe Ghariba mein aap bahut thake hue rehte. You are very tired. Itne dinon ki raaton ki matam, din bhar Ashur ka matam, mazay rona, kai raaton ke jaage hue. Lekin Shabe Ghariba mein isliye padho aur Shabe Ashur isliye padho ki shaam jab asr ke waqt Imam Hussain jab khaime se bahar ja rahe, jab maidan mein ja rahe the, Maula Hussain ke jo last words the. Last will जो थी, you understand what I said? Last will of Imam Hussain, क्या थी last will? कि बहन मुझे नमाज़े शब में नहीं भूल। Just imagine, एक तरफ शहजादी ज़ैनब है, एक तरफ शहजादी उम्मे कुलसूम है, पूरा घर हुसैन का लूट गया, पूरे बच्चे शहीद हो गए, कभी मौला हुसैन बीबी ज़ैनब के माथे को चूमते, कभी बोलते कि बहन अल्लाह तुमको सबर दे मेरे गम में, सबर दे मेरे गम मौला हुसैन ये कहते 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 बोलते बहन ज़ैनब मुझे नमाज शब में नहीं भूलना दोस्तों मैं हाथ जोड़ के बोल रहा ये मौला हुसैन की विल है वसीयत पे अमल करो प्लीज बोल रहा रिक्वेस्ट कर रहा वाजिब नहीं है लेकिन तुम हुसैन को बहुत चाहते हो यू रियली लव इमाम हुसैन आज मैं रोटी खा रहा तो इमाम हुसैन भी खा रहा आज मुझे हेल्थ है इज्जत है सेहत है मेरी जिंदगी है तो मौला हुसैन रब अरहमुमा अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक्नी
जो शिफात मिलेगी वो मौला हुसैन से मिलेगी, हर मासूम की मिलेगी। तो मेरी आपसे ख्वाहिश कि शब नमाज यूथ को बोल रहा, लड़का लड़की को बोल रहा, आज तुम बाद में मुझे दुआ दोगे और कुछ नहीं, मुझे सिर्फ आई नीड योर दुआ, आई नीड योर दुआ। जितनी तुम्हारी हाजात है उसे नहीं मांगना, शामिल करियो हमें दुआएं नहीं मांगना, बस यही बोलना कि गिव मी चांस टू सर्व मौला, गिव मी चांस इमाम के खातिरों पर मैक्सिमम लंग पर उसके बाद ये करो, मौला हुसैन की ज़ियारत है, मौला हुसैन पढ़ो शाम 11 मुहर्रम से अरबईन पढ़ो, अरबईन तक ये 10 दिन में वारिसा या आशूरा पढ़ो, उसके बाद शब नमाज नहीं पढ़ो प्लीज। क्यों ना क्यों बोल रहा मैं बार बार, ये मेरे हुसैन की वसीयत। शाम गरीबा में बीबी ज़ैनब ने लाशों के दरमियान, लाशों के दरमियान नमाज शब पढ़ी। बस दोस्तों 45 मिनट्स हो गए, बस मैंने इसको खत्म कर दिया। मौला अल खतीजा फाउंडेशन की तौफीकात में इजाफा करें, इनके मरहूमीन से दर्जात को बुलंद करें, ये यूथ को और इनको चांस दें कि वो लोग इसी तरह सोशल काम करते रहे। और भी इन्होंने जो आज ये मजलिस की बीवी ज़हरा उसको कबूल करे, जो बात शाम गरीबा की आई है तो बस 3-4 मिनट 5 मिनट मसाय पढ़ो। अगर आप लोग जहाँ पे भी बैठ के मुझे सुन रहे, सोफों पे बैठे हुए, चेयर्स पे बैठे हुए, तो प्लीज रिमूव योर शूज, रिमूव योर चप्पल्स एंड सिट प्रॉपरली नाउ, सिट प्रॉपरली, इसलिए कि बस हमें मसाय पढ़ना। और हमारा ये बिलीव है, हमारा ये अकीदा है कि जब मसाइल हुसैन होते हैं तो मेरी शहजादी मादर हुसैन, मादर हुसैन, हसन हुसैन आती है। वो बीबी आके तुमसे कुछ नहीं मांगती, इसी दुआ से मांगती कि मेरे बच्चे के रोने वालों अल्लाह तुमको आबाद रखे, अल्लाह तुमको खुश रखे। दोस्तों जिक्र शाम गरीबा का आया, शाम गरीबा का आया, ये वो रात है दोस्तों, ये वो रात है कि जिस रात पे खयामत गुजर गई, शब आशूर तो पूरा घर मौजूद था। शब आशूर बीबी ज़ैनब यही दुआ कर रही थी कि ऐ रात न ढलना कि उजड़ जाएगी ज़ैनब। ये बीबी के दिल की दुआ थी कि शब आशूर तो गुजर गई, लेकिन जब शाम गरीबा आई दोस्तों, ये गरीबों की रात है, ये मुसीबत ज़दा की रात है कि उन गरीबों की रात है। ये रात जरा कोई ज़ैनब के दिल से पूछे, मेरा भाई चला गया, मेरा बाप चला गया। आप इमेजिन करो, शहजादी ज़ैनब के हाथ में टूटा हुआ नैजा था, अभी भी जली हुई खनात में खड़ी हुई थी। और आपको मालूम है कि रात रबाब ने कैसे गुजारी, कि जिसकी गोदी उजड़ गई थी। वो सलाम का एक मिसरा है कि अभी गोद की गर्मी न कम हुई होगी। दोस्तों अभी भी रबाब जली हुई खनात में बैठी हुई है तो देख रही कि सामने एक जालिम फुरमुला नैजे को लेके आया और जमीन की नरमी को देख रहा। मैंने बड़ी आसानी से कह दिया, आपने सुन लिया, जालिम हुरमुला ने जमीन पे मारा। जब मार के नज़े को बाहर निकाला तो शहजादे अली असगर का लाशा बाहर आ गया। अजीजों माँ के सामने इन जालिमों ने अली असगर को फिर से ज़िबा किया। रबाब फरियाद करती रही कि हाय मेरे आका ने इस मेरे बच्चे को दफन कर दिया था, लेकिन इस जालिम ने निकाल के फिर ज़िबा किया। अजीजों जब रात के हिस्से में शहजादी ज़ैनब बच्चों को जमा कर रही थी तो देखा कि सकीना नजर नहीं आती। अजीब मुसीबत का लम्हा था। शहजादी ज़ैनब और शहजादी उम्मे कुलसूम, आप सोचो अली की बेटियां, अली और फातिमा की बेटियां रात के हिस्से में मक्तल की तरफ चली। ज़ैनब ने नहर की तरफ देख कर कहा, बाहर सकीना नजर नहीं आती। अजीजों बीबी सकीना को पुकारती हुई जा रही थी, इसलिए जो हुसैन ने जाते वक्त ज़ैनब के हवाले सकीना को किया था। पुकार रही थी, बेटी तुम कहाँ हो। अजीजो जब पुकार रही थी तो एक नशे में देखा कि पामाल लाशा है, जख्मों से चूर लाशा, उसके सीने में सकीना सर रख के सो रही। उस ज़ैनब करीब गई, जब उठाना चाहा तो हल्कों में बुरीदा से आवाज आई कि बहन आहिस्ता उठाओ, मेरी बच्ची थक के सो रही। सकीना को बेदार किया और ज़ैनब ने पूछा कि बेटी बाबा का तो सर नहीं था, तुमने पहचाना कैसे। तो कहा, भूभी अम्मा मैं पुकार रही थी, मेरे बाबा आप कहाँ चले गए,
मेरे नुकसान मिले हो गए बाबा, मुझे तमाचे मारे जा रहे बाबा, मेरे कान जख्मी हो गए, आप कहाँ चले गए? तो मेरे बाबा की आवाज आई के इलैया इलैया सकीना, बेटी इधर आ जा। उसके बाद जैनब ने कहा कि सकीना चलो कहने में, तो बाबू भी अम्मा मेरा बाबा यहाँ आराम कर रहा, अरे मैं कहने में कैसे जाऊँ, बस मंजिल तमाम हो गई। बीबी सकीना को लेके आई, रात के हिस्से में पानी आया तो जैनब ने सबसे पहले पानी सकीना को दिया, तो बच्ची ने पूछा बूबी अम्मा सबसे पहले मुझे क्यों दे रही है? तो कहा बेटी जो कुंबे में सबसे छोटा होता है उसे पहले पानी पिलाया जाता, बस खत्म कर दी मैंने मजे। कूजे को लेके सकीना मख्तल की तरफ चली, जैनब ने कहा कहाँ जा रही हो? कहा बूबी अम्मा अरे हमारे कुंबे में सबसे छोटा अली असगर था, आए मेरा भैया जो प्यास के मारे मैदान में गया तो तीर खा के वापस आया। मेरे मौलाना हुसैन के बच्चों का वास्ता, बीबी सकीना शहजाद अली असगर का वास्ता, हमारी ये मुख्तसर से मजलिस कबूल कर ले। अल्लाह इस साल हम ज्यादा से ज्यादा आजादारी करें इंशाअल्लाह, और वो आजादारी बीबी जहरा की बारगाह में कबूल करें। और परवरदिगार अल खतीजा फाउंडेशन इनकी तौफीकात में इजाफा फरमा। अल्लाह जन्नतुल मकी, जन्नतुल मौला, जनाब हमजा और अहले बैत की खबरों पर साया करके रोशन कर, सीरिया में सैदानियों के रोजों की हिफाजत। परवरदिगार जो जो बीमार है, बेहद से बीमार है, कर्बला बीमार है, मदीना, अगर कोई कोविड में है या कोई और बीमारी है, अल्लाह उनको मुकम्मल तौर पर सेहत कामिला अता फरमा। जो बीमारियां हमारे जिस्मों में उसको दूर कर दे। अल्लाह किसी का मोहताज मत बना सिवाय तेरे और मोहम्मद आले मोहम्मद। आज शब जुमा है, सारे मौला हुसैन के चाहने वालों के दर्जात को बुलंद फरमा। परवरदिगार मैं जमाने के इमाम से बोल रहा कि मौला ये आजादारी, आजादारी के आप मुहाफिज हैं, आजादारी के आप हिफाजत फरमाइए। मौला ये साल हम ज्यादा से ज्यादा मौला हुसैन की आजादारी करें। आपने कहा गया है ना तालिबों में दमिल मख्तूल है करबला, मौला हम सबको सादत दो मौला कि हम ज्यादा से ज्यादा मौला हुसैन की आजादारी, नासियत से ज्यादा शान से आजादारी करें इंशाअल्लाह। इमाम जमाना को सलामत रख, इमाम के जहूर में ताजील फरमा, हम सबको इमाम के नासिरों में शुमार फरमा। सारे बानियाने मजलिस और आज़ादारों की अल्लाह ज़ाकिर मुश्तदीद मातमदार मर्जी आलम सब की हिफाजत फरमा। आज शब जुमा हमारे सारे मरहूमीन को बख्श दे। मैं सूरह फातिहा पढ़ कर नाम ले रहा, हाजी अनवर इब्ने अकबर लदानी, हाजी अमीर अली अकबर अली मर्चेंट, और अपने मरहूमीन जिनके वालिदैन दुनिया से गुजर गए उनके लिए शब जुमा, सारे मरहूमीन के लिए सूरह फातिहा। हेलो, हाँ गाइस, गुड, हो गया।